माफ भी नहीं किया। गॉडेस की कोई इज्जत होती है कि नहीं? विंड गॉडेस निम्रिर, मुझे माफ की, इसी देर हो गई। मैं माफी चाहता हूँ। दरअसल यहाँ भी बहुत कुछ चल रहा था ना, तो मत बोलो, मैंने सब देख लिया। तुम तो मुझे भूल ही गए। पक्का माफ कर दीजिए। याद रखो, इसके बाद ऐसा नहीं होना चाहिए। तुम्हें के लिए वेस्टर्न स्टाइल की मिठाई लेकर आया हूँ, ये आपको बहुत पसंद आएगी। नई मिठाई है क्या? ये तो अलग अलग टाइप की है। और वो भी अगली बार भी इतने ही लाना। ये मेरा आदेश है, याद रखना। ठीक है गॉडेस निम्रिर।